मैकेनिक दोस्तों जी है स्प्लेंडर मैकेनिक दोस्तों मेरे पास आ चुकी है ये कस्टमर लगा जी। देख सकते हैं आज मैं आपको इसमें प्रॉब्लम बताता हूँ। प्रॉब्लम क्या है, इसमें सेलअप की प्रॉब्लम है। देख सकते हैं न्यू ब्रांड बिल्कुल सेलअप रखा हुआ बेरॉक कंपनी का सेलअप डाला है जी। आवाज़ करने लगा है जी, गाँव सी आवाज़ कर रहा है। देख सकते हैं आप सुन पा रहे होंगे जी, आवाज़ कर रहा है ऐसे देखो गाँव सी। इसको प्रॉब्लम को सोल्व कैसे करना है चलिए मैं आज आपको बताता हूँ। प्रॉब्लम को सोल्व करने से पहले चलिए मैं बताता हूँ आपको। इसको सेलअप को बाहर निकाल लेते हैं। सेलअप में क्या है, बुच रहते हैं, एक इस रोड पे रहता है। देख सकते हैं यहाँ पर एक जी ग्लेसिया में रहता है। इसमें दोनों तरफ इसमें क्या करना है जी, सूखे चलने के कारण से इसमें आवाज़ आने लगती है। तो इन पर क्या करना है, पहले ग्रीस लगा लेना दोनों लंग। इसमें जो गुच्छे में भी, जो कॉल में भी ग्रीस लगा लेना और इसमें पीछे भी ग्रीस लगा लेना। फिर आपको अब आप चेक करोगे तो बिल्कुल सॉल्व हो जाएगी। ऐसे ही आपको सोल्यूशन निकालना है प्रॉब्लम।